हेलो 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 पीपल, 6 बज गए। हेलो हेलो हेलो, हाय गाइस, हेलो एवरीबॉडी, हेलो हेलो, हाय गाइस, 6:17, नॉट बैड। वेल, फाइनली वी आर लाइव आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम, और दिस वॉज वेरी वेरी लॉन्ग ड्यू। इससे पहले कि हम शुरुआत करें आज के लाइव सेशन की, इट्स अ वेरी वेरी स्पेशल डे, क्योंकि आज मकर संक्रांति है, आज पोंगल है, और कल लोहड़ी थी। तो एक एक करके लेट्स स्टार्ट विशिंग एवरीबॉडी, तुहानू सबनू लोहड़ी दियां लख लख बधाइयां। तिल गुड़ और लड्डू खाएं और मकर संक्रांति मनाएं, और फॉर ऑल माय फैंस डाउन साउथ, ऑल द पीपल हु लव मी डाउन साउथ एंड स्पेशली ऑल अक्रॉस द ग्लोब, इनिया पोंगल नल वाला तुक्कल। सो विशिंग एवरीबॉडी अ वेरी हैप्पी पोंगल। I hope that was right. It didn't sound right though. But yes, wishing everybody a lot of love, a lot of good wishes. ये बहुत time से due था, I think ये energy जो थी, जो मुझे हमेशा मिलती है, you know, live आकर, this was missing for a very very long time. And yes, finally today we are here, you know, and it's a very up close personal live session that we're having. So yes, love you guys, lot of hearts popping up right now, I can see that. I also see Akash somewhere. Hey Akash, ki halchal pai, what's up, how you doing, long time no see. People who don't know, Akash was one of my Chil brothers back in the day, jab main Nagin kar raha tha, to Akash was my elder brother. So yes, back to the live session. Lot of people, lot of hearts. I love you guys too, yaar. ये हमारा जो personal जो session होता है, ये मैंने actually बहुत ज़्यादा miss किया है. ये एक ऐसा time होता है जहाँ हम एक दूसरे के सामने बैठते हैं, maybe virtually, और you know, we just pour our hearts out, and I need to thank you people for so many things. Like last year, if I may say, it was a kind of a mixed year for me. Ups, downs. There were moments I was upset. There were moments that were somewhere they kind of shook me. There were moments that broke me. Some moments that were absolutely, you know, in the sense, you know, they somewhere were so unreal, and they were so surreal rather. So yes, so I think last year has been a kind of a beautiful mixed graph. But yes, coming to 2024 is the new year, guys. Started on a great note. Lot of interesting things. Yes, I've been getting a lot of people mailing me, messaging me, asking about what's next and where do they get to see me. Yes guys, main khud bahut zyada miss kar raha hoon, you know, playing characters that I love to play, that I'm excited to play, that I kind of literally where I push myself, main challenge karta hoon apne aap ko play karne ke liye kai baar. You know, I love dabbling with such characters. I love working on those on such characters, and yes, guaranteed is saal, I cross my heart, is saal bahut bahut interesting characters you guys will get to see, longer formats hopefully, or semi long format. and yes, last year was full of music. Music, well, is the food of love, jaise hamesha main kehta hu, music to hum sabki zindagi mein hona chahiye. So yes, music bhi is saal hoga, lekin music se zyada bahut interesting characters honge, unpredictable characters honge. So yes, I'm actually looking forward to this year. This year has kicked off beautifully, aur main hope karta hu aap sabke liye bhi ye saal jo ho kamal ka rahe. Ye saal kahin na kahin
आपकी फैमिलीज के लिए, आपके यू नो योर हेल्थ वाइज, आपके वेल्थ वाइज, मेंटल वेल्थ, मेंटल हेल्थ, ये सब जो है ओवरऑल इट शुड बी अ ग्रेट ईयर. एंड आई जस्ट विश द बेस्ट एंड थैंक यू गाइज. बस यही मैं हमेशा दुआ करता हूँ. आई ऑलवेज प्रे दैट यू नो ऑल माई फैंस, माई व्यूअर्स, जिनके साथ हम लोग मिलते हैं कभी कभार, मे बी यू नो फिजिकली जब वो प्रेजेंट होते हैं या ऐसे वर्चुअली, तो एक बहुत बहुत स्पेशल एक बॉन्ड बन जाता है. सो यस, मैं बिल्कुल ठीक हूँ यार. आई थिंक आप लोग कैसे हैं भाई? कसम सीज़न 2 कब आ रहा है? कसम सीज़न 2 यार, मुझे सच बताऊँ, हमेशा आप लोग मुझसे पूछते हैं ये सवाल, कसम सीज़न 2 कब आ रहा है, मुझे बिल्कुल नहीं पता कब आ रहा है. कसम सीज़न 1 वॉज डेफिनेटली अ शो आई प्रॉब्ली चेरिश फॉर द रेस्ट ऑफ माई लाइफ. एक ऐसा शो जो बहुत दिल के करीब मेरे और पूरे कास्ट के, आई एम श्योर, है और हमेशा रहेगा. और बस यार, आप लोग जो भी हो, जैसा भी शो हो, जैसा भी कैरेक्टर हो, ऑब्वियसली बहुत मेहनत जाती है. तो बेपना 3 प्लीज़. यस एब्सोल्युटली यार, आई थिंक बेपना 1 और 2 को इतना ज़्यादा प्यार मिला है कि बेपना 3 जो है बनना तो चाहिए यार. अब पता नहीं कब बनेगा, व्हेन द मेकर्स डिसाइड, वी डोंट नो, बट फिंगर्स क्रॉस्ड. यस, सो आई एम वेटिंग फॉर ऑल द लव फ्रॉम गुड्डू. हे गुड्डू, कैसे हो भाई? क्या हालचाल? नागिन, यस नागिन ऑल्सो यार, आई थिंक नागिन हैज़ बीन अ वेरी वेरी स्पेशल शो. एक ऐसा किरदार वीरांशु सिंघानिया जो बहुत ही चैलेंजिंग था मेरे लिए. पहली बार यू नो आई वॉज ट्राइंग समथिंग आउट ऑफ माई कम्फर्ट जोन. बाहर जाके कहीं ना कहीं यू नो अपने आप को एक्सप्लोर करना एज एन एक्टर और एक्सपेरिमेंट करना चीज़ों के साथ ईजी नहीं था. बट थैंक यू गाइज, आप लोग ने इतना प्यार दिया वीरांशु को कि आज भी मैं जहाँ जाता हूँ लोग कहते हैं भाई उड़ के दिखाओ. आई विश आई कुड डू दैट यार, लेकिन सच में थैंक्स टू ऑल द लव आप लोग. एक मिनट, समबडी जस्ट सेंड मी अ वेव. इज दैट माई वाइफ? आई थिंक सो. माई वाइफ इज राइट नाउ. हेलो हेलो, ओ वाओ, हेलो वाइफी, हाउ यू डूइंग? यस राइट नाउ आई एम सपोज टू एक्चुअली बी विथ हर. सो जिनको नहीं पता हो, जिन्होंने शायद मेरी या उनकी स्टोरीज देखी हो, आज रिप्सी की जो है आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और ब्यूटीफुल उसका एक पॉपअप शो हो रहा है. पॉपअप शो मतलब एक काइंड ऑफ एन एग्जीबिशन वेयर शी इज एग्जिबिटिंग हर लेटेस्ट कलेक्शन एट द जियो गार्डन मुंबई. सो दिस इज नॉट अ पेड यू नो कोलैबोरेशन, बट यस प्लीज गाइज, इफ यू गाइज आर अराउंड इन बॉम्बे, इन मुंबई, go and check out the stuff, it's pretty amazing. Yes, so बाकी तो मैं ये कह रहा था कि आप सबसे कि बहुत टाइम से मैं सोच रहा था कि यार ये लाइव करो, लाइव करो, लाइव करो. बीच में बहुत ट्रैवलिंग भी रही मेरी एंड द लव पर्सनल कमिटमेंट्स जो थी मेरी बहुत सारी थी. आई हैड टू हेड बैक होम. डैड वॉज लिटल अनवेल. दैट वॉज अ वेरी वेरी टेस्टिंग पीरियड फॉर द एंटायर फैमिली. तो जैसे मैंने आपसे कहा कि बहुत सारी चीज़ें रही हैं. आई वॉज कॉट अप इन लॉट ऑफ अदर थिंग्स ऑल्सो. प्रोफेशनली भी हम कोशिश करते हैं यू नो कि हम वो काम करें जो हम करना चाहते हैं या जिसकी हम उम्मीद रखते हैं हमें मिलेगा या जिसकी हम विश करते हैं कि यार ये काम चाहिए. जब गॉड फॉरबिड फॉर व्हाटएवर रीजंस आपको वो काम आप को नहीं मिलता है या कुछ भी हो यू नो फॉर सम रीज़न, तो आप डेफिनेट थोड़ा जो है आप निराश होते हैं. तो आई थिंक वी ऑल आर ह्यूमंस यार. आई थिंक हम जितने किरदार प्ले करते हैं, जितने मुखौटे पहनते हैं, उसके पीछे तो हम सब फील भी करते हैं बहुत सारी चीज़ें. तो यस, बट यस ऑन जस्ट थिंकिंग ऑन दैट ब्राइटर साइड कि लाइफ इज डेफिनेटली नॉट अ बेड ऑफ रोजेज. But yes, we will consider and we will think and we will manifest and we will visualize, we will imagine that it's life is beautiful, in spite of all the ups and downs. And you know what? मैं actually आज ये life क्यों करना चाह रहा था? Because हम सब की life में बहुत सारे उतार चढ़ाव होते हैं. ये actually स्वाभाविक है. It's very natural. It's a very organic process. और नहीं हो तो बहुत life बहुत boring हो जाएगी, बहुत monotonous हो जाती है. तो I think मैंने पिछले एक डेढ़ सालों में इतने उतार चढ़ाव देखे हैं कि अब
मज़ा सा आता है यार ज़िंदगी जीने में. यू नो समवेयर अब मुझे लगता है, आई एम सॉरी आई एम गाइस, मैं आज थोड़ा सा एक अलग ही मूड में था, अलग ही जोन में था, लेकिन मुझे लगा कि यार हमेशा बात करते हैं यार, ये करेंगे वो करेंगे और लॉट्स ऑफ लव एंड हग्स एंड किसेस. ठीक है, हग्स एंड किसेस विल ऑलवेज बी देयर फॉर यू गाइस, बट आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू लिव एवरी मोमेंट. जो मैंने अब सीखा है कि यार जिंदगी में जैसा भी माहौल हो, जो भी चल रहा हो, आपके पास पैसे हों, बहुत पैसे हों, कम पैसे हों, आप जहाँ भी रह रहे हों, जिस हालात में रह रहे हों, जिसके साथ भी हों, खुश हों ना खुश हों, जस्ट क्लोज योर आईज एंड जस्ट टेल योरसेल्फ दैट एवरीथिंग्स गोना बी फाइन, एवरीथिंग्स गोना बी ऑल राइट, ट्रस्ट मी, ऑल इज़ वेल. यस, एंड इट्स ऑल अबाउट बिलीविंग इन दैट मोमेंट. वो जो मोमेंट होता है ना लाइफ का, कि आप बस आंखें बंद करके बोलते हैं नहीं यार, आई एम गोना जस्ट टर्न थिंग्स अराउंड एंड ट्रस्ट मी. मैं कहता हूँ ये जो एक कमाल की प्रैक्टिस जो मैंने शुरू की थी पिछले, टू बी ऑनेस्ट आई थिंक ये इसी साल से मैंने शुरू की, राइट फ्रॉम द 1st of January. मैंने अपने आप को कहा, मैंने कहा नहीं यार, कहीं ना कहीं हम किसी ना किसी वजह से अगर हम थोड़े निराश भी होते हैं लाइफ में, तो क्या है, इट्स फाइन, इट्स वेरी नॉर्मल, इट्स वी ह्यूमंस, वी आर नॉट गॉड्स, वी आर नॉट डेमी गॉड्स ऑल्सो, आई मीन वी जस्ट ह्यूमंस, यू नो, एंड गलतियाँ हम सब करते हैं, एंड इट्स एब्सोल्युटली फाइन. बुरा फील करना, निराश होना, अपसेट होना, इट्स एब्सोल्युटली फाइन गाइस. तो मुझे ऐसा लगता है कि ट्रस्ट मी, मेरे लिए हर एक मोमेंट अब बहुत कमाल का है. आई रियली इन्जॉय एवरी मोमेंट. मुझे मेरी चीज़ें जो मुझे चाहिए, जो मैं विश करता हूँ, मेरी जो बकेट लिस्ट है, जैसे आप सबकी होगी कि मुझे ये करना है, वो करना है, मुझे पता है मुझे मिलेगी, क्योंकि मैंने उसको इतने स्ट्रॉन्ग एक मैनिफेस्टेशन मोड में डाला हुआ है कि आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, लेकिन मुझे मिलेंगी. दैट्स द काइंड ऑफ कन्विक्शन जो मैंने अपने आप को बोलना स्टार्ट किया है अब. जैसे मैंने आपसे कहा कि मुझे टेलीविज़न का हिस्सा हुए कुछ दो सवा दो साल हो गए. टेलीविज़न ने मुझे बहुत प्यार दिया है. आई ऑलवेज से इट्स माई फर्स्ट लव, और पहला प्यार ऑब्वियसली यू नो, यू गाइज नो दैट स्पेशल होता है. और बट यस, आफ्टर दैट लाइफ हैज़ बीन अमेजिंग, लाइफ हैज़ टॉट मी अलॉट. कई बार ऐसा लगता था कि किसी से बात मत करो, चुपचाप बैठो, अपने आप को एनालाइज करो, रेट्रोस्पेक्शन, इंट्रोस्पेक्शन. लेकिन अब ऐसा लगता है कि यार नहीं, वी लकी दैट वी आर देयर, वी एग्जिस्टिंग, एंड यू नो, जस्ट वी फील वेरी ब्लेस्ड. आई फील वेरी वेरी ब्लेस्ड कि हर एक दिन मैं सुबह उठता हूँ और कहता हूँ थैंक यू फॉर दिस अमेजिंग डे, फॉर दिस ब्यूटीफुल डे. सो गाइज, प्लीज़ आप लोग भी वैसा ही फील कीजिए. और बहुत सारे, नाउ गेटिंग बैक, बहुत सारी ऐसी फिलोसफिकल बातें हो गई, बहुत सारी ऐसी इंटेंस बातें हो गई, लेकिन अब वी आर बैक टू जस्ट गिविंग अ लॉट ऑफ लव टू ऑल यू पीपल. लॉट ऑफ हार्ट्स कमिंग इन, यू नो, वन सेकेंड, एक सेकेंड भाई, की कसम सीजन टू, मैंने बोल दिया आपसे यार, कसम सीजन टू पता नहीं कब आएगा, जब आएगा तब आएगा, डेफिनेटली आएगा तो बहुत मजा आएगा. बट प्लीज गाइज, डू कट द केक इन फ्रंट ऑफ अस इन दिस लाइव शो. आई शुड हैव, बट ओके, पक्का नेक्स्ट टाइम जब भी हम लाइव करेंगे, एंड आई प्रोमिस कि इट विल नॉट बी आफ्टर सच मेजर इंटरवल्स, इतने बड़े गैप्स के बाद नहीं होगा. आई ट्राई एंड कीप दिस, ज़्यादा मैं आप लोगों से, आप लोगों के रूबरू होने की कोशिश करूँगा. बट येस, थैंक यू सो मच यार, आप लोग जितना मुझे प्यार देते हैं, आई थिंक वो मैं एवरी सेकेंड, कभी भी मैं से उसे मैं ग्रांटेड नहीं लेता हूँ. लेट मी टेल यू, इट जस्ट फील्स वेरी वेरी स्पेशल. एंड ऑन दैट नोट, वेर इज लियो? वेल, लियो राइट नाउ इज स्लीपिंग समवेयर, वो कहीं घुसा पड़ा हुआ है मुझे पता नहीं, बट येस, आई थिंक लियो ऑल्सो हैपन्स टू समवेयर बी दैट सोर्स ऑफ हैप्पीनेस, आई थिंक टू एवरीबडी दैट ही हैपन्स टू मीट. ही जस्ट गिव्स आउट लॉट ऑफ लव,
this joy that you see when you see him, that you get, that you receive, वो खुशी जो मिलती है, वो एक संतुष्टि मिलती है, मन को शांति मिलती है. लियो को देख के इतना अच्छा लगता है. तो बस आई थिंक लियो को, बट यस, मैं बहुत जल्द आप लोगों को लियो से मिलाऊंगा. आई थिंक हाल ही में मैंने बीच में कुछ लियो के साथ कुछ पिक्चर्स भी मैंने पोस्ट की थी, जब लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आए. बट यस, लियो इज़ द स्टार, ऑनेस्टली ही इज़ अ स्टार ऑफ ही इज़ द एप्पल ऑफ आवर आईज, एंड ही इज़ द स्टार ऑफ द हाउस, ही इज़ अ स्टार ऑफ व्हेवर ही मीट्स. एवरीबडी कॉल्स हिम अ स्टार. Yes, I am also hello Rishi, hello. Okay, now quickly I'll just read out some names. Pooja Singh, hello Pooja. Hi Akash, hi Anoop. Hi Sukanya Singh, hi Nishchay, hi Sakshi. Bahut sare log hai yaar, it feels so good yaar, my god. बहुत सारे नेम्स आर पॉपिंग अप राइट नाउ नॉन स्टॉप. हाय वानी पी, हेलो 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 हेलो. खुशबू, रीना, सपना चौहान, हेलो, हाय, हाय पलक, हाय अंजलि, हाय अडोरेबल रिप्शा, हाय रायबा, वाव, हाय तांशी फॉर एवर, यस, हेलो हेलो हेलो, हाय जोया, हाय मिफ्रा, ओके, फिजा, तानु, प्रिस, हाय सर, हाय प्रीति, ओके प्रीति, हाय प्रीति, हाय कनिष्का, हेलो पीपल, थैंक यू यार, आप लोग इतना ज़्यादा मुझे प्यार देते हैं कि उप्स, ये क्या हुआ. इतना प्यार देते हैं कई बार जो है एकदम अचानक लाइट ऑफ हो जाती है. यस, ओके, बहुत सारे नाम पॉप अप हो रहे हैं, बट थैंक यू. एंड हाय कुसुमी शर्मा, कुसीम शर्मा, हाय रवीर, हेलो हेलो हेलो, हाय मुस्कान, सर क्या टीवी पे दिखोगे इस साल. अच्छा सवाल है, मुझे नहीं पता, बट हाँ कहीं तो दिखूंगा. जी आई थिंक थोड़े फ्लक्चुएशंस हो रहे हैं, पता नहीं क्यों हो रहे हैं. आई थिंक जिस तरह मैं आप लोगों को देख के थोड़ा फ्लक्चु, मेरा हार्ट जो है, मेरा दिल जो है थोड़ा फ्लक्चुएट हो रहा है, धक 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 कर रहा है, आई थिंक वैसे ही. दिव्या, हाय दिव्या, हाय अंजलि, ओ माय गॉड, लॉट्स ऑफ नेम्स यार. यार एक दिन ना हम लोग सिर्फ लाइव करेंगे जहाँ मैं सबके नाम लूँगा, ट्रस्ट मी, मैं वो करने वाला हूँ बहुत जल्द. जितने भी लोग आएंगे मैं सबके नाम लूँगा. There'll be a, like this very stipulated time, एक fixed time. मैं सिर्फ आप लोगों के नाम लूँगा, and I'll keep thanking you people, okay? But I think आज के लिए इजाज़त दीजिए मुझे. Please guys, बिल्कुल भी कभी भी मुझसे निराश मत होइए यार. मुझे पता है कई लोग मुझे कहते हैं यार आप कहाँ हो यार, गायब हो गए बहुत टाइम से, दिखे नहीं. Hey स्नेहा, hi. Okay सुहाना बेगम, अरुणा, आप टीवी पे कब दिखोगे. ओके एक बार रश्मि बोल दीजिए, हेलो रश्मि, हाय माय एसएम मामी, आई लव यू पीपल यार. यस, सो तो मैं कह रहा था कि हम बहुत जल्द मिलेंगे, और बस आप लोग निराश मत, मतलब आप लोग निराश होते ना तो यार मुझे अच्छा ही लगता है, बिकॉज ठीक है आप लोग ट्रोल कीजिए, आप लोग जो कहना है कीजिए, बट निराश मत होइए यार, बिकॉज देखिए हमारा जो रिश्ता है ना बहुत स्पेशल है. ऐसा रिश्ता जो है बहुत कम बनता है, और बहुत ऑर्गेनिक है, अनकंडीशनल लव है. तो इसीलिए कभी मुझसे अगर कुछ गलती हो गई हो तो आई एम सॉरी, बट यस आई लव यू पीपल अलॉट, लॉट्स ऑफ लव, लॉट्स ऑफ लव, लॉट्स ऑफ लव. जितने भी आप लोग यहाँ पे जो ये छेदे देख रहे हैं, होल्स देख रहे हैं यहाँ पे, इस इन सब में से सिर्फ प्यार ही निकल के आ रहा है आप सबके लिए. सो से आयशा, हेलो आयशा, से आयशा वंस, हेलो संगीता, प्लीज डोंट इट सून, व्हाट सून यार. यार देखो अभी जो है मुझे जाके अभी देखना है यार, मतलब आई हैव टू हेड समवेयर फॉर एन इवेंट, और कुछ कमिटमेंट्स हैं जो मुझे आज पूरी करनी है, कुछ प्रायर कमिटमेंट्स हैं, बट दिस टुडे वाज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मी. आई वाज एक्चुअली वेटिंग, कि मैं पूरे दिन से वेट कर रहा था यार 6 बजेंगे,
और मैं जाऊंगा, आई एम गोना बी विथ यू गाइज इन ये संडे की शाम जो होगी बहुत कमाल की होने वाली है. सो यस, थैंक यू गाइज. हाय उर्वशी, हाय आयुष. यार कुछ आप लोग सवाल पूछना चाहते हैं सो क्विकली हम लोग यू नो कुछ भी सवाल है आप लोग के मन में. हेलो हैंडसम, हाय हाय हेलो. खुशी, ओके खुशी, हाय खुशी. आप लोग कुछ कहना चाहते हैं फटाफट. प्राची, मोनी, उमामा, एक्सक्यूज मी, और कौन है लाइफ सेव ना की तो देखना. मज़ा आता है यार, जिस तरह आप लोग कहते हैं ना देखना ज़रा, मैं बताऊंगी अगर ये नहीं किया आपने, अगर लाइफ सेव नहीं की तो देखना मैं घर आके बताऊंगी. यू गाइज आर अडोरेबल मैन. When will you come to Pakistan? यार देखो ऐसा है ना, जब भी मौका मिला कभी ज़िंदगी में तो डेफिनेटली मैं कहीं ना कहीं कभी ना कभी आना चाहूँगा. बट पता नहीं, लेट्स होप कभी ऐसा मौका मिला तो आई डेफिनेटली कम एंड सी यू गाइज. बहुत सारे मेरे चाहने वाले जो हैं वो सरहद पार हैं. सो लॉट्स ऑफ लव टू ऑल पीपल आउट देयर. Lots of people who are there all across the globe. छोटे छोटे देशों में, small villages, towns, who maybe they've heard my name, maybe once or twice, whatever. Lots of love to you people also. Of the ones who haven't even heard my name, lots of love to you people also. नहीं सुना है तो ज़रूर सुनिएगा. So my name is Neha. Hi Neha, hello. Sir, please मेरा नाम ले लीजिए. यार ले लिया यार नाम. कभी जयपुर भी तो आओ. बिल्कुल यार. मैं जयपुर, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि राजस्थान इज़ लाइक होम टू मी. खड़ा घमी खमा घणी मैं क्या बोल रहा हूँ, खमा घणी ऑल यू पीपल इन राजस्थान. एंड बहुत जल्द मैं आऊँगा, डेफिनेटली आई कम एंड सी यू पीपल. लॉट्स ऑफ लव टू ऑल यू पीपल इन चंडीगढ़, दार्जिलिंग, माई गॉड, ओके. कहाँ कहाँ से आप लोग हैं यार, माई गॉड, वाओ. कानपुर जरूर आऊंगा यार. मैं एक काम करता हूँ, मैं एक बार ना पूरे भारत का भ्रमण कर लूंगा और मैं सच कह रहा हूँ, मैं सब जगह आके कोशिश करूंगा आप सबसे मिलूँ. जो लोग मुझसे मिलना चाहते हैं, आई विल कम एंड गिव यू गाइज अ नाइस टाइट जपी, ओके, एंड अ नाइस क्यूट किस ऑल्सो इधर. ठीक है, थैंक यू गाइज, लॉट्स ऑफ लव. अब मुझे जो है इजाज़त दीजिए आप लोग. पंजाब, पुणे, ग्वालियर, डेफिनेटली गारंटीड, पक्का. ठीक है, थैंक यू गाइज. ऑन दैट नोट, लॉट्स ऑफ लव टू यू पीपल. हैव अ ग्रेट संडे, हैव अ ग्रेट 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 फैंटास्टिक ईयर. ओके, दिल से दुआ करता हूँ. कोलकाता तो यार मतलब आना ही पड़ेगा, डेफिनेटली इट्स होम. सो यस, अपना ख्याल रखिए और जल्द मिलेंगे. एंड आई प्रॉमिस यू पीपल, जल्द ही मिलेंगे. ठीक है, आई विल कीप कमिंग अप एंड आई विल कीप ब्रिंगिंग अप सरप्राइजेस फॉर यू पीपल. बहुत जल्द इस साल, पूरे साल विल बी फुल ऑफ सरप्राइजेस. सो होपफुली प्लेजेंट एंड होपफुली यू लाइक देम. But yes, lots of love. Take care. I gotta go, and I'll see you guys very soon. Take care. Bye. See you guys soon.